हेलो गाइस, अगर आप अपनी वीडियोस को नेक्स्ट लेवल बनाना चाहते हो तो आज की वीडियो आपके लिए है। आज मैं शेयर कर रहा हूं 30+ हाई क्वालिटी साउंड इफेक्ट्स पैक जो आपकी एडिटिंग को और भी प्रोफेशनल बना देंगे। ये दोनों वीडियो बहुत अच्छा व्यू गया था, उसके लिए थैंक यू। इस पैक में आपको मिलेंगे वूश साउंड इफेक्ट्स, क्लिक एंड पॉप साउंड्स, ग्लिच इफेक्ट्स, ट्रांजिशन साउंड इफेक्ट्स, नोटिफिकेशन साउंड्स, इम्पैक्ट साउंड्स, जूम इन एंड जूम आउट इफेक्ट्स, गेमिंग साउंड इफेक्ट्स, मीम साउंड इफेक्ट्स, सिनेमैटिक ऑडियो इफेक्ट्स। ये सभी साउंड इफेक्ट्स यूट्यूब वीडियोस, शॉर्ट्स, इंस्टाग्राम रील्स, गेमिंग मोन्टाजेस, फ्री फायर एडिट्स और बीजीएमआई वीडियोस के लिए परफेक्ट हैं। इन साउंड इफेक्ट्स को यूज करके आप अपनी वीडियोस को ज्यादा एंगेजिंग और प्रोफेशनल बना सकते हो। गाड़ी स्टार्ट कर। नहीं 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 नहीं। लेकिन ये साला कर क्या रहा है यहाँ पे? बाप रे, अमेरिका क्या कहता था? क्या हो तुम? आज हम कहते तू क्या है बे? हमें खाओ माँ कसम। ससुर मतलब वो अलग ही लेवल का बंदा था। मगर लाडले मम्मी रे। आयो रे माँ। आपका नाम क्या है? मेरा नाम जोगिंदर जहरीला है। अच्छा जी, ऐसा है क्या?